अली भाई कैमरे की आंख आपको देख रही है। भाई कैमरे की आंख मेरे को दिख रही है। इस वक्त मैं आया हूँ, कहाँ पे आया हूँ? कोऑपरेटिव मार्केट में, सदर रीगल चौक। हाँ रीगल चौक पे कोऑपरेटिव मार्केट और जमील चेम्बर में हूँ। ये मस्जिद की घड़ियाँ देख लें भाई, ये मस्जिद की घड़ी लेकर आया हूँ मैं, वो रखी हुई और उसके अंदर थोड़ा मसला आ गया था। ये शाहिद भाई की दुकान है। घड़ियों का काम तसल्ली बख्श होता भी है और घड़ियाँ मिलती भी हैं, एक से बढ़िया डिजिटल घड़ियाँ मिलती हैं। ज़रूर तशरीफ़ लेकर आएँ। अच्छा, घड़ी रिपेयर भी होती है? घड़ी रिपेयरिंग भी होती है, घड़ियाँ नहीं भी मिलती हैं। नाम क्या बताया आपने इस जगह का? ये जमील चेम्बर है।